डॉक्टर साहब नमस्कार। आजकल सर्दियों का मौसम चालू हुआ है, तो सर्दी जुकाम खांसी इसके केसेस थोड़े से बढ़े हैं। बिल्कुल। तो क्या क्या प्रिकॉशन कर सकते हैं और होम्योपैथी कैसे उसमें काम आ सकती है? कौन कौन सी प्राइमरी मेडिसिन है जिससे हम लोग पेशेंट को क्योर कर सकते हैं, या पेशेंट को अगर फर्स्ट एड से लेना पड़े तो पहले क्या करना चाहिए? अभी यदि हम बात करें तो सर्दियाँ आई नहीं हैं, अभी सर्दियाँ आ रही हैं। तो ये मौसम परिवर्तन हो रहा है, तो हमें ऐसी मेडिसिन को अपने को लेना है जिसमें मौसम परिवर्तन में उनका इफेक्ट हो। ठीक है। होम्योपैथी जैसे कि आप जानते ही हैं, लक्षणों के आधार पर होम्योपैथी हमेशा काम करती है। इस सीजन में ज़्यादातर अपने को क्या लक्षण मिल रहा है? जुकाम, नाक बहेगी, नाक बंद होएगी, छींकें आएंगी, बहुत ज़्यादा गले में खराश हो जाएगी, गले में दर्द होने लग जाएगा, बॉडी में दर्द होने लग जाएगा, बिल्कुल शरीर में निशक्ति हो जाएगी, बिल्कुल इस तरीके के अपने को लक्षण मिले। क्योंकि क्या हो रहा है, या तो बॉडी बहुत ज़्यादा एकदम से हॉट टेम्परेचर हो रहा है, एग्जैक्ट तो ठंड आई नहीं है ना गर्मी गई है। ये मौसम ऐसा है कि जलवायु परिवर्तन के हिसाब से हमारा शरीर अभी अपने आप को ढाल नहीं पा रहा है। उस नहीं ढाल पाने की वजह से जो लक्षण आ रहे हैं उनका अपने को इलाज करना। बिल्कुल ये चीज़ है। अब अपने को मान लो कोई पेशेंट आता है कि भाई मेरे को तो ठंड लग गई। क्या हो रहा है कि हम लोग रात को सोते हैं तो गर्मी होती है, बट मिडनाइट में ठंड हो जाती है, तो पंखा तो चला रह जाता है, तो उसको ठंड लग गई। तो हमारे पास ऐसी मेडिसिन है, जैसे इस चेंज ऑफ सीजन में हम कौन सी मेडिसिन देंगे? चेंज ऑफ सीजन में एक्कोनाइट मेडिसिन बहुत अच्छी है, ब्राइनिया बहुत अच्छी मेडिसिन है। ठीक है। एक्कोनाइट में क्या है, ठंडी हवा चल रही एकदम से और उसमें आप बाहर निकल गए और सडनली आपका क्या एकदम से आपको जुकाम खांसी डेवलप हो गई, आप एक्कोनाइट लो। एक्कोनाइट से आपको तुरंत इफेक्ट आएगा, क्योंकि एक्कोनाइट में एक्यूट ऑनसेट, सडन ऑनसेट होता है। बिल्कुल। सेकेंड है, हमने ब्राइनिया की बात करें। ब्राइनिया में क्या होता है? ब्राइनिया इज ड्राइनिया, ब्राइनिया को याद रखो, ड्राइनिया से हर जगह सूखापन है, मौसम में सूखापन है, शरीर में सूखापन है, सब चीज़ें हैं। गला सूखेगा, सूखी खांसी होगी, छींकें आएंगी, सबको चीज़ होगा, क्योंकि वो तो प्राइमरी सिम्टम्स है। इन्फ्लामेशन होगा तो सबको चीज़ होगी। लेकिन पानी की प्यास बहुत ज़्यादा लग रही है, गला बहुत ज़्यादा रात को बंदे किसी का भी गला चटक रहा है, उठ रहा है उससे, और उसको पेन भी हो रहा है गले में, ऐसी तरह इसमें अपनी कौन सी मेडिसिन है? ब्राइनिया। ये सीजन के हिसाब से, व्हेन डेज आर हॉट एंड नाइट्स आर कोल्ड, पहली मेडिसिन इंडिकेटेड मेडिसिन होती है ब्राइनिया। यदि डेज हॉट है और नाइट आर कोल्ड, ये सीजन चेंज हो रहा है ना, कि दिन तो गर्म है रात को ठंड है, तो अपन ब्राइनिया देंगे। अब अपने को एलर्जिक मान लो कोई हो गया, किसी को एलर्जी है, एलर्जिक कंडीशन में कौन कौन सी मेडिसिन अपन स्पेसिफिक ऐसी जो हम ले सकते हैं? आर्सेनिक है। आर्सेनिक ब्यूटीफुल मेडिसिन है, हमारी होम्योपैथी की ऐसी मेडिसिन है जो बहुत अच्छा एक्ट करती है। आर्सेनिक में क्या होता है, छींकें आएंगी बहुत ज़्यादा, थोड़ा थोड़ा पानी पिएगा वो बार बार, ठीक है, नाक बहेगी उसकी, आंखों से भी पानी निकलेगा, इस तरीके के सिम्टम्स है। आर्सेनिक में वीकनेस बहुत ज़्यादा हो गई, डॉक्टर मेरे से तो उठा ही नहीं जाता है, इस तरीके की दिक्कत है, तो आर्सेनिक लो। आर्सेनिक के बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए, और आर्सेनिक तो हम लोगों ने कोविड में बहुत अच्छे से प्रिस्क्राइब किए। जो वायरल सिम्टम्स आ रहे हैं, वायरल इन्फेक्शंस आ रहे हैं, उसमें बहुत अच्छी मेडिसिन है। पोथोस है। पोथोस इतनी एक स्पेसिफिक मेडिसिन है जो हम देते हैं डस्ट एलर्जी के लिए। यदि डस्ट से किसी को एलर्जी है, पोलन ग्रेन से किसी को एलर्जी है, तो पोथोस बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके अलावा जिल्सीमियम है, पेशेंट डल रहेगा, ड्राउजी सा रहेगा, डीजी सा रहेगा, पड़ा रहेगा, कुछ करने का मन नहीं कर रहा है, आप जिल्सीमियम दीजिए, बहुत अच्छी मेडिसिन है। हिपस, अरे डॉक्टर साहब ऐसा लगता है गला छिल ही गया मेरा, तो ठंड लग गई है, ठंडा पानी पी लिया, आप हिपस दीजिए, बहुत अच्छा एक्ट करेगी। कॉस्टिकम दीजिए, गले से बोला नहीं जा रहा है, बोलने में दिक्कत आ रही है, और जो बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ करते हैं जो वॉइस का, जैसे जो स्पीकर्स होते हैं, जैसे हम डॉक्टर्स हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा पेशेंट से बात करते हैं, या लेक्चर्स जो लेते हैं, उनकी वॉइस में थ्रोट में दिक्कत आने लग जाती है, थ्रोट से सिम्टम डेवलप होने लगे, कॉस्टिकम बहुत अच्छी मेडिसिन है। स्पॉन्जिया बहुत अच्छी मेडिसिन है। स्पॉन्जिया में भी क्या होता है, ड्राई होता है बहुत ज़्यादा, उसको ऐसा लगता है घबराहट होती है, घुटन होती है, ऐसा लगता है एक स्पॉन्ज से एक स्पॉन्ज रख दिया उसके मुंह के आगे, उसमें से वो सांस ले रहा है, उसको सांस लेने में दिक्कत आने लग जाती है। अस्थमेटिक पेशेंट्स हैं, उनकी सारे सिम्टम्स इसमें डेवलप होने लग जाते हैं, क्योंकि क्या है, सीजन ऐसा है कि ये समझ में नहीं आ रहा बॉडी को कि कैसे रिएक्ट करे, ये चीज़ें। उसके अलावा हम रस्टॉक्स मेडिसिन दे सकते हैं। एलियम सीपा बहुत अच्छी मेडिसिन है। एलियम सीपा में क्या होता है, नाक से पानी बह रहा है, बहुत ज़्यादा बह रहा है पेशेंट के, नाक का पानी लग जाएगा उसको, आँख का पानी लगेगा नहीं, मतलब नाकों में
आसपास उसकी क्या हो जाएंगे, रेडनेस और छिला हुआ हो जाएगा। तो ये इलियम सीपा बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। अमोनियम कार्ब बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। और मेडिसिन पल्सिटिला भी देते हैं, बहुत सारी मेडिसिन हम लोग देते हैं, लेकिन प्राइमरीली जो मेडिसिन अपन देते हैं, हम लोग देते हैं वो एक्कोनाइट, ब्राइनिया, जेलसीमियम, ये मेडिसिन ज़्यादा देते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, एलोपैथिक की तरफ जाने की बजाय अगर होम्योपैथी में पेशेंट आता है तो डेफिनेटली फ़ायदा होगा? डेफिनेटली फ़ायदा होगा सर। मैं किसी पति को क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहती, टू बी वेरी फ्रेंक, बट अपने को ये पता होना चाहिए कि हमको ये दवाई लेने से क्या इफेक्ट आ रहा है, क्या इसका साइड इफेक्ट आ रहा है। बिल्कुल। बीइंग अ ट्रू होम्योपैथ मुझे ये पता है, और मैं सबसे ये बोलना भी चाहूँगी, होम्योपैथिक मेडिसिन लेने के लिए मैं क्यों आपको मोटिवेट कर रही हूँ। मैं इसलिए मोटिवेट कर रही हूँ कि होम्योपैथिक मेडिसिन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप एलोपैथिक मेडिसिन लीजिए, उससे क्या होगा, एलोपैथिक मेडिसिन लेने से आपके बैक्टीरियल फ्लोरा पेट का गड़बड़ा जाएगा, इंटेस्टाइन्स का। उससे क्या होगा, आपकी पाचन शक्ति खराब हो जाएगी, आपको या तो दस्त हो जाएंगे, एंटीबायोटिक ज़्यादा ले लिया आपने, या तो आपके मुंह में स्वाद चला जाएगा, आपको जुकाम ठीक हो जाएगी तो नाक बंद हो जाएगी, जैसे कब्ज की लेते हैं तो डायरिया कर देता है वो। अपने को वो चीज़ नहीं करनी है। अपनी बॉडी को जो इम्यूनिटी है, उस इम्यूनिटी को ही डेवलप करना है अपने को। यदि इम्यूनिटी डेवलप हो जाएगी तो बॉडी अपने आप ही लड़ लेगी, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं होगी। हमको ये चीज़ करनी है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो बात है अपने मेडिसिन की, क्या क्या सावधानी बरतनी है जिससे इस मौसम में हम मेडिसिन के साथ साथ बचे भी रहे? ठीक है, अपने वो सावधानी की जहाँ तक हम बात करते हैं, एक तो अपन कोई भी ठंडी चीज़ मत खाइए, बहुत ज़्यादा कि फ्रीज से निकाल के तुरंत आप खा रहे हैं, चाहे वो हेल्दी चीज़ ही हो, उसको बाहर फ्रिज में आपने रखिए, बाहर निकालिए, गुनगुने पानी में धोइए, फिर उसको खाइए। ये चीज़ करिए। साफ सफाई का ध्यान रखिए, वो तो एनी हाउ हमको साफ सफाई का ध्यान रखना ही होता है। पंखे का ये ध्यान रखिए कि आप फैन उतना ही लिमिट में चलाएं जितना आप सहन कर सकते हैं। बाहर निकलने से पहले अपने को अपने क्लोथिंग अच्छे से पहन के निकलना है, क्योंकि ये चेंज ऑफ सीजन है, ये आपको पकड़ेगा। और यदि आपको हो गया है तो आपको थोड़ा सा अपने आप को आइसोलेट कर लेना, ताकि और फैमिली मेम्बर्स को ना हो। और यदि किसी को जैसे गले में खराश हो गई है, आप गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक डाल के आप सलाइन के वाटर से गार्गल करिए, उससे बहुत बहुत इम्प्रूवमेंट आता है। ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड डाइट लीजिए इस तरीके के मौसम में, और जो मौसमी फ्रूट्स होते हैं ना वो खाइए, क्योंकि क्या होता है, हर सीजन में यदि कोई फ्रूट आ रहा है ना तो उसकी क्वालिटी है कोई, इस वजह से उस सीजन में आ रहा है। विटामिन सी हमने को ज़्यादा चाहिए होता है, इसलिए तो अपन सर्दियों में क्या होता है, ये सीजन एक फ्रूट्स आते हैं, क्योंकि विटामिन सी अपने को जुकाम खांसी में चाहिए होती है, आंवला आदि ज़्यादा लिया जा सकता है। बिल्कुल बिल्कुल, ये चीज़ वो हम ले सकते हैं। ऐसी डाइट मत खाइए जिससे कि आपको, जैसे अब खांसी हो गई और आप चिकना खा रहे हैं, वो नहीं खाना चाहिए आपको। खट्टा खा रहे हैं, वो नहीं खाना चाहिए ज़्यादा, क्योंकि आपका गला पकड़ रखा है। मेरा कहने का मतलब है कि बीमारी का जो परहेज है वो आपको करना है। बिल्कुल। बीमारी कोई भी बीमारी हो, उसके परहेज आपको करना है। भाई जुकाम खांसी के परहेज एक नॉर्मल आदमी को भी पता है कि जुकाम खांसी के परहेज क्या है। ठंड में नहीं रहना, ओढ़ के रहना है, ज़्यादा पंखा नहीं चलाना है, ज़्यादा एसी में नहीं बैठना है, ज़्यादा आपको ठंडी चीज़ बाहर से नहीं खानी है, बाहर का खाना नहीं खाना है। खांसी हो गई तो आपको गार्गल करने हैं, आपको तला हुआ नहीं खाना है, आपको सात्विक खाना खाना है। हेल्दी डाइट लेंगे तो आप वैसे ही ठीक हो जाएंगे। जहाँ तक वायरल की बात करें तो वायरल तो 4-5 दिन में वैसे भी ठीक हो जाता है, लेकिन हम क्या है, उससे क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए हम दवाई देते हैं कि भाई वो और सेकेंडरी इन्फेक्शंस ना हो, इसलिए हम दवाई देते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब।